गाइस हम हैं इंडियन गेमिंग शो पे और हम हैं एंड पीसी के बूथ पे। अगर आपको पता नहीं है, एंड पीसी आपके लिए कस्टम पीसीज बनाता है विद पार्टनरशिप विद अ लॉट ऑफ डिफरेंट थर्ड पार्टी प्रोवाइडर्स के साथ, जैसे MSI, Razer और G-Skill। यहाँ पे आपका इनका एक गेमिंग सेटअप है विद एन इंटेल आर्क GPU। इंटेल आर्क ऑफ कोर्स एनवीडिया और AMD से कंपटीशन के लिए है। इट्स अ ब्रांड न्यू GPU जो काफी लोग यूज करने रहे एंड इट हैड अ वेरी गुड प्राइस सरप्राइजिंगली। अप नेक्स्ट इज दिस वन। यह है एंड पीसी का विद Ryzen Threadripper के साथ विद एन AMD विद एन RTX A4000 सीरीज का GPU। इट इज quite powerful and quite sleek also. This is ideal for something like your video editing, animation, 3D modeling, stuff like that. ये यहाँ पे है बहुत ही awesome looking CPU. This cabinet is from Deepcool. It's a quad stellar Infinity. उसके अंदर इन्होंने डाल रखा है 13 Gen i7 प्रोसेसर और Intel Arc GPU. Guys, अगर आपके पास ज़्यादा आपको कुछ अफोर्डेबल PC बिल्ड कराना, एंड पीसी आपको उसमें कवर करेगा। Right over here we have an Intel i5 13 Gen PC with a GeForce 3060 Ti. The cabinet जो है is from Lian Li. Guys, right here है एंड पीसी का एक और GPU. This has a 13 Gen i9 with a Corsair engine का a total of 32 GB and surprisingly a 3060 Ti. So guys, this was the and PC का booth. Of course, remember to like, share and subscribe to 91 Mobile for more content like this. Stay tuned.